अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं सब बेकार वाफियत से होंगे। मैं आपका दोस्त शाहनवाज आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। एक दफ़ा फिर सुहेल भाई के जानवरों के पास है। वीडियो तफसील से बनाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। हमारा फेसबुक का पेज है, उसे भी फॉलो करें, ग्रुप भी बनाया हुआ है और उसे भी ज्वाइन करें। अच्छे अच्छे खूबसूरत जानवरों की इंशाल्लाह आपको वीडियो मिलती रहेगी। एक एक बकरी का रेट लेंगे, पूरी लाट का भी रेट लेंगे पुट्ठे के हिसाब से। पहले एक एक का जो है वो रेट लेंगे, किसी को एक चाहिए, दो चाहिए, तीन चाहिए, या कोई पुट्ठे के हिसाब से पूरी लाट उठाना चाहे तो वो सारी डिटेल देंगे। तो वीडियो तफसील से देखिएगा, इंशाल्लाह ज़रूर मज़ा आएगा और लास्ट में आपको पूरा रेट मिलेगा लाट पूरी का। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट सुहेल भाई से। अस्सलाम वालेकुम सुहेल भाई। वालेकुम सलाम शानवार भाई, की हालत है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए? ठीक है, अल्लाह का शुक्र जी। अच्छा, किन्ने जानवर ने सुहेल भाई? जानवर टोटल सेल कराने 7 जानवर है। 7 जानवर से बच्चियां ली किन्नियां ने, सूण वाली किन्नियां ने? आज तो भाइयों के वास्ते बच्चियां ली लेंदी है, बड़ी फरमाइश ने बच्चियां ली देते। अच्छा, सूण वाली बाकी टोटल 6 बकरियां सूण वाली हैं। नंबर अपना एक दफ़ा दस दियो तो फिर डिटेल दियो। 0316 0316 4847 4847 101 व्हाट्सएप नंबर, कॉल नंबर दोवें ने। तो चलो जी एक एक बकरी का रेट लैन की कोशिश करने हैं जी। सुहेल भाई, नंबर 1 पर जो आप दिखा रहे हैं ये है ब्लैक डिब्बे में, क्या सीन क्या है इसका? ये 6 दांत हुए, ये दूसरा सुआ है। 6 दांत अभी हुई है, दूसरा सुआ है। और कितने दिनों में ये सो रही है? तकरीबन 15 से 20 दिन। 15 से 20 दिन ले जाएगी। सुहेल भाई, प्यार मोहब्बत वाला रेट बताना है आपने। दांत चेक करवा दे, कोई मसला नहीं। ठीक है माशाल्लाह, ठीक हो गया। अच्छा, रेट क्या करेंगे? रेट करानो तो 90-95 हज़ार कर देते हैं। प्यार मोहब्बत कितनी? प्यार मोहब्बत फाइनल 85,000 दी। 85,000 की मजीद गुंजाइश? बाकी प्यार मोहब्बत सौदे च हो जाए, सौदे च कसम नहीं होती। ठीक हो गया। लाट का हिसाब आपने सही देना है ताकि आपका सौदा हो जाए। बिल्कुल, क्यों नहीं। चलाएं इसको और दूसरी साइड दिखाएं। ये जी ये एक साइड है और ये आपको दूसरी साइड दिखा रहे हैं जी। इसकी माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है, कलर प्रिंट माशाल्लाह बड़ा प्यारा है। बकरी का कान शान भी बड़े अच्छे हैं, ज़बरदस्त है माशाल्लाह जी। नंबर 1 पर आपको दिखा रहे हैं। बाकी ये चेक करें जी, ले आइए अगला जानवर ले आए जी। सुहेल भाई, ये जो आपने बकरी पकड़ी हुई, क्या सीन क्या है इसका? माशाल्लाह पहले इन्हें हाइट लाइन चेक कर लेंगे। अच्छी है, ज़बरदस्त हाइट लेंथ में है। अंदाज़ा है कितनी है हाइट लेंथ इसकी? अंदाजा नाल तकरीबन 38-39 होगी। 38-39 है, मिनी नहीं है। अच्छा, मुंह से क्या है? 6 दांत है, दूसरा सुआ है। 6 दांत, दूसरा सुआ है। और कितने दिनों में सुएगी ये? तकरीबन 25 दिन महीना निकाल जाएगी। तकरीबन 1 महीना, 1 महीने से भी 5-10 दिन ऊपर हो सकते हैं मेरे ख्याल में। वो तो हो सकते हैं। हाँ, बाकी गब्बन की गारंटी है जी। ठीक हो गया, नज़र आ रहा है, ठीक हो गया। सुहेल भाई, रेट क्या करेंगे इसका? रेट इसका 85,000 है, फाइनल 75,000 मजीद गुंजाइश हो जाएगी। दूसरी साइड करें इसकी, ये जी इसकी दूसरी साइड है, हाइट लेंथ में अच्छी है माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है जी। सुहेल भाई, ब्लैक डब्बे में क्या सीन क्या है इसका? ये भी 6 दांत है, दूसरा सुआ है। 6 दांत, दूसरा सुआ। कितने दिनों में सुएगी? तकरीबन 15 दिन ला जाएगी। चड्डा चेक करा लो, दांत भी चेक। दूसरी साइड घुमाएं इसकी, ये जी इसका थन चड्डा आपको चेक करवा देते हैं। ठीक हो गया जी माशाल्लाह। दूसरी साइड करें। अच्छा सुहेल भाई, रेट क्या करेंगे इसका? रेट इनका फाइनल प्यार मोहब्बत वाला सही जो है 75 करने हैं, पूरे 65,000 से घाट नहीं हो। मजीद गुंजाइश होगी, बाकी सौदे का सामने होती है। रेट कमी पेशी सारी कर। नंबर बता दें एक दफ़ा। 0316 0316 4847 4847 101 कॉल नंबर, व्हाट्सअप नंबर दोनों यही है, रब्ता कर सकते हैं जी। ये तीसरे नंबर पर आपको दिखा रहे हैं जी, ब्लैक डिब्बे में। ठीक है, जाने दे जी। सुहेल भाई, ये बच्चों वाली है? ये 2 बच्चे, 2 क्या है नीचे? नर मादी है। नर मादी है माशाल्लाह जी। ये वाला नर है जी, ये चेक कर सकते हैं, ये नर है। और ये दूसरे वाली, ये वाली मादी है। बड़े ही क्यूट और कलर प्रिंट माशाल्लाह बहुत प्यारे हैं। फुल एक्टिव है माशाल्लाह, बड़े एक्टिव है माशाल्लाह, हेल्दी हैं, एक्टिव है माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें हैं। ये जी बकरी है। सुहेल भाई, कितने दिनों की सुई हुई है ये? तकरीबन 15 दिन हो गए। 15 दिन हो गए हैं। दूध कितना है बकरी के नीचे? असी देवांगे 3 लीटर, बाकी 3 लीटर उतने ही है। 3 लीटर की गारंटी होगी। उतार कर दिखा सकते हैं? बिल्कुल, उतारें। ये जी इसका थन चड्डा आपको चेक करवा देते हैं। ये चेक, ठीक हो गया। सुहेल भाई,
रेट क्या करेंगे इसका? रेटिंग का 80,000 रुपये है। प्यार मोहब्बत कितनी है? फाइनल 75,000। मजीद गुंजाइश? 500,000। ठीक हो गया, 500,000 की हो जाएगी। चले ठीक है, चलाएं इसको, थोड़ा सा आगे चलाएं ना एक दफ़ा। ये चेक कर लें जी, माशाल्लाह ज़बरदस्त चीज़ है। और ये इसके 2 बच्चे हैं जी, ये जी चेक कर सकते हैं जी, ये 2 इसके बच्चे हैं माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है। बाकी रेट आपको लेकर दिया है, मज़ीद जो है कॉल पर आप करें इनसे बात। जी सुहेल भाई, इसका क्या सीन है? ये 6 दांत दूसरा सुआ है। 6 दांत दूसरा सुआ है। और गब्बन है ये? गब्बन 3 महीने की गारंटी शुदा खाली होगी आपकी। खाली में। रेट क्या करेंगे इसका? रेट जब 75,000 कर दे पे फाइनल 65,000 दी होगी। फाइनल 65,000 की, मजीद गुंजाइश 500,000 दी होगी। 500,000 की। चलाएं इसको आगे। ये चेक करें जी माशाल्लाह, दूसरी साइड करें, ये चेक कर सकते हैं जी। बाकी ये फेस कट वगैरह है, ये दूसरी साइड है इसकी, खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह, ज़बरदस्त जी। सुहेल भाई क्या सीन क्या इसका? 6 दांत दूसरा सुआ है। और गब्बन? गब्बन 2 तो 2.5 महीने दे, लेकिन रेट खाली करते देंगे। सौदा खाली का? ठीक हो गया, सौदा खाली का है। 1.5-2 महीने की है, लेकिन सौदा खाली का है। रेट क्या करेंगे इसका? रेट फाइनल। हाँ, प्यार मोहब्बत वाला। रेट करिए 65,000 55,000 मजीद गुंजाइश। चलाएं इसको आगे, चलाएं और आखिरी बकरी दिखाएं, उसके बाद हमें जो है ना पूरी लाट का रेट देंगे। छोटे लंबा ठीक हो गया, छोड़ दें। ये चेक कर सकते हैं जी माशाल्लाह, 8 लाख बकरी माशाल्लाह अच्छी है। ठीक है माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है जी। सुहेल भाई ये लास्ट में है जी, लास्ट में नागरी। क्या सीन क्या है इसका? 6 दांत है दूसरा। और गब्बन की गारंटी है या खाली है? 2-2.5 महीने का गब्बन है, लेकिन गारंटी नहीं दी। सौदा खाली का होगा, क्योंकि ये 2 इनमें जो जानवर हैं उनका सौदा खाली का होगा। लगी हुई है लेकिन क्रॉस हुई है, सौदा खाली का होगा। क्या रेट करेंगे इसका? 65,000 55,000। प्यार मोहब्बत कितनी है? 500,000 इकट्ठी करें और लाट पूरी का रेट दें हमें फाइनली, जो आपका सौदा बन जाए। चलाएं इसको आगे, आप रेट अच्छा देंगे तो आपका इंशाल्लाह सौदा हो जाएगा। ठीक हो गया जी। जी तो ये थे सुहेल भाई जिनके आपको जानवर दिखाए हैं। 6-7 जानवर हैं टोटल? 7 जानवर हैं और एक एक का आपको रेट दिया। अभी फाइनली जो है पुट्ठे के हिसाब से रेट लेते हैं। सुहेल भाई आगे आ जाएं। अच्छा, टोटल 7 बकरियां, इनमें 2 जो हैं वो कन्फर्म नहीं है, बाकी सोने वाली और एक सौदा खाली का है, कन्फर्म नहीं है ना वो। तो लाट पूरी जो 7 की है वो किस हिसाब से देंगे? भाई शाहनवाज रेट कितने तो किसी का 85 किस्ता है, किसी का 75, किसी का 70। वो ठीक है फाइनल। प्यार मोहब्बत वाला भाई 65,000 में दे। 65,000 में गुंजाइश और होगी कि नहीं होगी? बाकी चीजें तो अच्छी चीजें हैं, नो डाउट अच्छी चीजें हैं, लेकिन इसमें कोई मजीद बाकी 1,500 की कार 1,500 की और भी हो जाएगी 65,000 के हिसाब से। ठीक है, उसमें से थोड़ी सी गुंजाइश हो जाएगी। नंबर बता दें लास्ट में और हमें इजाज़त दें। आखिर में नंबर बताएं अपना। 0316 48 47 101 है, रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर कॉल नंबर है, सुहेल भाई से आप कर सकते हैं जी रब्ता। अच्छा जी, 65,000 बोला है और उसमें भी 1,000-1500 की गुंजाइश जो है वो कर देंगे। ठीक है, तो इसी के साथ शाहनवाज को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।